नमस्कार मित्रों, क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि आपके घर में रोज एक जैसी आवाज आती है और बिना कारण आपका पैसा कहीं ना कहीं रुक जाता है। बहुत मेहनत करते हैं लेकिन आपका धन कभी भी टिकता नहीं है। दोस्तों, इसका क्या कारण है? शास्त्रों में कहा गया है कि घर की आवाजें भी हमें कुछ संकेत देती हैं। आज मैं आपको ऐसी 5 आवाज़ों के बारे में बताने जा रही हूँ जो अगर रोज घर में सुनाई देती है तो समझ लीजिए माँ लक्ष्मी रुक नहीं पा रही है। कुछ कारण ऐसा है, कुछ आवाज़ें घर में ऐसी होती हैं जिनकी वजह से हमारा पैसा पानी की तरह बह जाता है। माँ लक्ष्मी चाह कर भी आपके घर में स्थायी रूप से निवास नहीं कर पाती है। इसके लिए दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अंत में मैं आपको बतलाऊंगी एक छोटा सा उपाय जिससे रुका हुआ धन फिर से चल पड़ेगा। बस एक बार कोशिश करिए वीडियो को पूरा देखने की और फिर देखिए कैसे आपकी सोई हुई किस्मत आज मैं इस वीडियो के माध्यम से जगाने वाली हूँ। तो चलिए बात करते हैं कि आपके घर में वो कौन कौन सी आवाज़ें आती हैं जिनकी वजह से आपके घर में बरकत नहीं हो पाती है, पैसा पानी की तरह बह जाता है। तो नंबर 1 जो आवाज़ आती है उसमें है नंबर 1, बर्तन टकराने की आवाज़। अगर आपके घर में बर्तन बार बार आपस में टकराते हैं, खासकर सुबह सुबह या फिर शाम के समय में, दोस्तों, शास्त्र कहते हैं बर्तन अन्न और लक्ष्मी के प्रतीक होते हैं और उनका बार बार में आपस में टकराना अशांति और धन हानि का संकेत होता है। इसके कारण गुस्से में काम करना। दोस्तों, क्या वजह है कि बर्तन आपस में टकराते हैं, बार बार बर्तनों की आवाज़ आती है? इसके क्या कारण है? तो इसका पहला कारण है गुस्से में काम करना। जी हाँ दोस्तों, घर में जो भी महिलाएं, बहनें या फिर कोई भी कार्य करता है वो गुस्से से कार्य करता है और जब हम गुस्से में होते हैं तो बर्तन अवश्य टकराते हैं। रसोई में अव्यवस्था। बहुत से लोगों की रसोई छोटी होती है लेकिन फिर भी उसे हम व्यवस्थित रखते हैं, लेकिन कुछ लोगों की रसोई में बहुत जगह होती है लेकिन फिर भी उसे अव्यवस्थित ढंग से रखा जाता है। इसके कारण भी बर्तन आपस में टकराते हैं। और तीसरा कारण है बिना मन के खाना बनाना। जी हाँ दोस्तों, हम बहनों का, माताओं का जब मन नहीं होता है, इच्छा नहीं होती है कुछ कार्य करने की और फिर भी हमें वो कार्य करना पड़ता है या खाना बनाना पड़ता है, तो इसकी वजह से भी बर्तन आपस में टकराते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना चाहिए? तो अपने रसोई घर में काम करते समय मन में बस इतना कहिए, ओम श्री महालक्ष्मी नमः। जब भी आप गुस्से में हो, आपका मन खाना बनाने को ना हो या आपकी रसोई व्यवस्थित ढंग से ना हो, तो दोस्तों आप जब भी काम कर रहे हो, रसोई घर में खाना बना रहे हो, उस समय आपको बस अपने मन में ओम श्री महालक्ष्मी नमः बस इस मंत्र को दोहराना है। इससे जो बर्तनों की आपस में टकराहट है वो धीरे धीरे कम हो जाएगी और एक दिन शांत हो जाएगी और इससे माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से निवास करने लगेंगी। तो दोस्तों, पहला कारण है कि बार बार आपके रसोई घर में बर्तनों के टकराने की आवाज़ आना। ये वो आवाज़ है जिससे पैसा पानी की तरह बह जाता है। आप दिन रात मेहनत करते हैं, कमाते हैं, लेकिन पैसा आपके घर में टिकता नहीं है। तो इस पहले कारण को मिटाइए और फिर देखिए कैसे आपके घर में माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करती है। दूसरी आवाज़ है दरवाज़ों का चरमराना। दोस्तों, क्या आपके घर का मुख्य द्वार खोलते या फिर बंद करते समय चर चर की आवाज़ करता है?
यह बहुत बड़ा संकेत है। मुख्य द्वार से ही माँ लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करती है और चरमराहट बताती है, रास्ता अवरुद्ध है। इसका मतलब है अवसर आकर लौट जाते हैं, पैसा आते आते कहीं ना कहीं रुक जाता है। तो दोस्तों, दूसरी जो आवाज़ है वो है कोई भी दरवाज़ा हो, चाहे आपकी मेन गेट की जो डोर है वो हो या फिर आपके अलग अलग रूम की किचन की डोर हो, उनसे अगर चर चर की आवाज़ आती है तो समझ जाइए कि माँ लक्ष्मी कहीं ना कहीं रुक रही है। आपको नए नए अवसर प्राप्त होते हैं पैसे कमाने के, लेकिन आप उनका फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं। क्यों? क्योंकि वो रास्ते कहीं ना कहीं बंद हो जाते हैं, कहीं ना कहीं उनमें कोई ना कोई विघ्न पड़ जाता है। क्योंकि आपके जो मुख्य द्वार है या फिर घर में जितने भी द्वार हैं उनसे चर चर की आवाज़ आती है। ये आवाज़ बताती है कि आप अपनी ज़िंदगी में सफल नहीं हो पा रहे हैं। रास्ते बहुत हैं, पैसा बहुत है, लेकिन टिक नहीं पा रहा है। तो दूसरा कारण दोस्तों यही है। इसके लिए दोस्तों आप हर शनिवार दरवाजे पर सरसों के तेल का एक छोटा सा दीपक जलाइए। ऐसा करने से दोस्तों जो पैसा रुका हुआ है, जो नए नए अवसर प्राप्त होकर भी उनमें कोई अवरुद्ध पड़ रहा है, कोई विघ्न पड़ रहा है, वो दूर हो जाएगा। हर शनिवार को दरवाजे पर आपको सरसों के तेल का एक छोटा दीपक जलाना है। तो दोस्तों, दूसरा कारण यही है कि आपके जितने भी घर के दरवाजे हैं उनसे चर चर की आवाज़ आती है। ये आवाज़ बताती है कि आपके पास में अवसर आते हैं लेकिन वो हाथ से निकल जाते हैं, पैसा आपके घर में टिक नहीं पाता है। कोशिश करिए कि ये आवाज़ें जल्द ही आपके घर से आनी बंद हो जाएं। आवाज़ नंबर 3, पानी टपकने की आवाज़। अगर घर में कहीं भी नल से लगातार पानी टपकता है और उसकी आवाज़ आपको रोज़ सुनाई देती है तो समझ लीजिए जैसे पानी टपक टपक कर व्यर्थ जाता है, वैसे ही धन भी धीरे धीरे बह जाता है। तो दोस्तों, तीसरी जो आवाज़ है वो है आपके घर में कोई भी नल हो उससे पानी टपकने की आवाज़। जी हाँ दोस्तों, जब भी आपके घर से पानी बहता है, व्यर्थ में बहा जाता है, तो दोस्तों वैसे ही आपके घर से पानी की तरह ही पैसा भी निकल जाता है, बह जाता है। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना चाहिए? गुरुवार को नल ठीक अवश्य करवाइए और मन में कहिए, धन का अपव्यय बंद हो। दोस्तों, जब भी गुरुवार आए आपको अपने घर की नल जो है उन सबको ठीक करवाना है। चाहे किसी भी मैकेनिक को बुलवाकर उनको ठीक करवाइए, लेकिन उन्हें ठीक ज़रूर करवाइए और अपने मन में कहना है कि धन का अपव्यय अब बंद हो। तो दोस्तों, तीसरी आवाज़ यही है कि जो भी नल है उनसे पानी टपकता है, जिसके भी घर में ऐसा हो रहा है, समझ जाइए उन्हें अब सावधान होने की आवश्यकता है। चौथी आवाज़ है पंखे या मशीन की अजीब सी आवाज़। जी हाँ दोस्तों, पंखा, फ्रिज या फिर सिलाई की मशीन अगर बिना कारण के तेज या फिर अजीब सी आवाज़ करे तो यह संकेत है कि घर की ऊर्जा असंतुलित है और जहाँ ऊर्जा बिगड़ती है वहाँ धन रुक जाता है। दोस्तों, चौथी जो आवाज़ है वो है आपके घर में जितने भी पंखे हों, किसी ना किसी पंखे से अलग सी आवाज़ आती है, या फिर आपकी कोई भी घर में मशीन हो, सिलाई मशीन हो, वॉशिंग मशीन हो, जो भी मशीन हो, उससे अगर बिगड़ी हुई सी आवाज़ आती है तो समझ जाइए कि आपके जो घर की ऊर्जा है वो संतुलित नहीं है दोस्तों। ऊर्जा कहीं ना कहीं बिगड़ती हुई नज़र आ रही है और इससे आपके घर का जो धन है वो
रुक रहा है। इसके लिए आपको क्या उपाय करना है? सोमवार को घर में कपूर जलाकर चारों दिशाओं में घुमाइए। जी हाँ दोस्तों, जब भी सोमवार आए आपको अपने घर में कपूर को जलाना है। जब आप दीपक जलाते हैं या फिर पूजा पाठ करते हैं उस समय आप ये कार्य कर सकते हैं, वरना आप भूल जाएंगे। या फिर जब भी आपका मन करे सोमवार के दिन आप कपूर को जलाइए और घर की चारों दिशाओं में, चारों कोनों में उस कपूर को घुमाइए। आवाज़ नंबर 5, बच्चों का घर वालों की बार बार बहस। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में रोज़ ऊंची आवाज़ में बहस होती है, चीखने चिल्लाने की आवाज़ आती है, तो यह सबसे बड़ा संकेत है। जहाँ पर शांति नहीं है वहाँ पर माँ लक्ष्मी कभी भी नहीं रुक सकती है। दोस्तों, 5वां जो संकेत है, जो कारण है, वो है बच्चों की या फिर घर वालों की बार बार बहस की आवाज़। लड़ाई झगड़े दंगे जिस घर में होते हैं वहाँ पर माँ लक्ष्मी कभी भी निवास नहीं कर पाती है। माँ लक्ष्मी तो शांति की देवी है, उन्हें सुख शांति प्रिय है, और जहाँ पर शांति होती है वहाँ पर माँ लक्ष्मी निवास करती है। तो आप खुद सोचिए कि जिस घर में बच्चों की बहस होती है, बड़ों की बहस होती है, वहाँ पर शांति कैसे हो सकती है, और जहाँ पर शांति नहीं हो सकती वहाँ पर माँ लक्ष्मी कैसे निवास कर सकती है। दोस्तों, इसके लिए आप उपाय कर सकते हैं। रात को सोते समय घर के लिए प्रार्थना करें, हे माँ लक्ष्मी हमारे घर में शांति बनाए रखना। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप रात को सोने जा रहे हैं उस समय आप हाथ जोड़कर माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करिए कि हे माँ लक्ष्मी हमारे घर में सुख और शांति हमेशा ही बनाए रखना। तो दोस्तों, ये कुछ उपाय थे, कुछ कारण थे, कुछ उपाय थे जिनका हमने समाधान आपको बताया है। इन कारणों से आपके घर में जो पैसा है वो पानी की तरह बह जाता है, आपके घर में पैसा रुक नहीं पाता है। लेकिन इनको अगर आप सही करते हैं और जो हमने उपाय बताए हैं उनका आप ध्यान रखकर नियम के साथ पालन करते हैं तो आपके घर में पैसा रुकने लगेगा, माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करने लगेगी। दोस्तों, ये जो 5 कारण हैं, इन कारणों से आपके घर में माँ लक्ष्मी नहीं रुक पाती है। एक बार फिर से सुन लीजिए। पहला कारण है बर्तन टकराने की आवाज़। दूसरा कारण है दरवाजे की चरमराहट या चरमराने की आवाज़। तीसरा कारण है पानी टपकने की आवाज़। और चौथा कारण है पंखे या फिर मशीनों की अजीबोगरीब आवाज़। और 5वां कारण है बच्चों या फिर घर वालों की बार बार आपस में बहस होना। जी हाँ दोस्तों, अब चलिए बात कर लेते हैं कि वो अंतिम महा उपाय कौन सा है जिससे रुका हुआ धन आपका चलने लगेगा। तो दोस्तों, अब मैं आपको एक ऐसा उपाय बताती हूँ जिसको करके आप अपने घर में जो रुक गया है आपका धन, उसे आप चला सकते हैं, अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, ध्यान से सुनिए। अमावस्या या फिर शुक्रवार की रात एक साफ कटोरी में चावल और हल्दी रखें। देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है, जब भी अमावस्या आए या फिर अमावस्या में अभी समय है तो शुक्रवार की रात को एक साफ कटोरी लेनी है और उसमें चावल और हल्दी रखना है और कहें, माँ लक्ष्मी जहाँ पर रुकावट है वहाँ गति दीजिए। अगले दिन चावल किसी गरीब को दान कर दें। क्या करना है दोस्तों, आपको शुक्रवार के दिन या अमावस्या के दिन जब भी रात हो उस समय जब आप शाम की पूजा करते हैं उसके बाद आपको ये उपाय करना है। आपको एक साफ़ सुथरी कटोरी लेनी है, उसमें आप चावल भर लीजिए और उसके ऊपर थोड़ी सी हल्दी रख दीजिए या फिर आप हल्दी की गांठ भी रख सकते हैं।
या फिर सूखी हल्दी भी उसके ऊपर थोड़ी बहुत आप रख सकते हैं। फिर आपको कहना है कि हे माँ लक्ष्मी, जहाँ पर रुकावट है वहाँ पर गति दीजिए, और इतना करके आपको उस कटोरी को वहीं पर छोड़ देना है। फिर अगले दिन जब सुबह हो उस समय आपको वो चावल किसी भी गरीब को दान कर देने हैं। यह एक उपाय है। इस उपाय को करने से आपके घर में पैसा टिकने लगेगा, माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करने लगेंगी। तो मित्रों, घर की आवाज़ें यूं ही नहीं होती है, ये ईश्वर के संकेत होती है। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि यहाँ हर वीडियो आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए ही आती है। इसलिए हर एक वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें। जो भी भक्त हैं जिनको ज़रूरत है इन वीडियो की, उन तक इन वीडियो को ज़रूर पहुँचाया करें। और वीडियो को पूरा सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इससे आपके जीवन में बहुत सारे बदलाव आपको देखने को अवश्य मिलेंगे। तो दोस्तों, माँ लक्ष्मी से बस मेरी हाथ जोड़कर यही प्रार्थना है कि हे माँ लक्ष्मी, जो भी इस वीडियो को 5 लोगों तक शेयर करता है उसके जीवन में सुख शांति और समृद्धि लेकर आना। जो भी इन नियमों का सही ढंग से पालन करता है, इन उपायों को करके देखता है, उसके जीवन से सारी परेशानियों को दूर कर देना और उसके घर में स्थायी रूप से आप निवास करना। दोस्तों, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, और हाँ, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी लिखना बिल्कुल ना भूलें, ताकि माँ लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु भगवान का आशीर्वाद आप सभी को एक साथ प्राप्त हो। जय माँ लक्ष्मी, जय श्री हरि।